राम राम भाई मैं तारा भाई सौरभ ये भाई मां तीन अरे क्यों कैमरामैन भाई रेस मार कहाँ थे तो ये हमने एक समस्या देखी कि उरे एक चिड़िया फंसी है भाई ताक गौड़ चिड़िया ना काटा कुकर। कल शाम ने भी आए थे हम लेकिन कुछ साधन नहीं था भाई। अपने कैमरामैन ने उनको दिखा दिया रास्ता नहीं है जाने का तो इस कारण हम नहीं इसका वो कर पाए। तो मैं यह कुछ हम इसका समाधान करेंगे रेस्क्यू करेंगे क्यों जीवन जीना सबका अधिकार है स्वतंत्र रूप से। तो बस इसका हम रेस्क्यू मिशन चलाऊंगे।